क्या आप जानते हैं हमें डकार क्यों आती है? नॉर्मली हर व्यक्ति को डकार आती है। क्या आपने कभी सोचा है ऐसा क्यों होता है? दरअसल जब हम खाना खाते हैं तब भोजन के साथ कुछ वायु भी हमारे पेट में प्रवेश करती है। जब हम भोजन करते हैं उस समय भोजन नली में छाती और पेट के बीच का रास्ता भोजन निकलते समय खुल जाता है। भोजन निकलने के बाद ये बंद हो जाता है। पेट में पहले से ही कुछ वायु होती है। इस प्रकार हमारे पेट में काफी मात्रा में वायु और गैस एकत्र हो जाती है। इनसे पेट की मांसपेशियां सख्त होने लगती है। इस कारण छाती और पेट के बीच का ये रास्ता फिर पल भर के लिए खुलता है। डकार के रूप में ये वायु गले और मुंह से बाहर निकलने लगती है। इसे ही हम डकार का आना कहते हैं।